अरे यार, मम्मी कहती है कि दूध पीने से सर्दी और खांसी बढ़ जाती है। equals more cold. बस वही तो मिथ है। रिसर्च कहता है कि दूध से ना सर्दी होती है और ना ही खांसी बढ़ती है। अच्छा, तो लोग ऐसा क्यों बोलते हैं फिर? एक्चुअली दूध थोड़ा थिक होता है जो म्यूकस को टेम्परेरीली स्टिकी बना देता है, इसलिए लगता है कि सर्दी बढ़ गई। रियलिटी, दूध हेल्दी है और इम्यूनिटी को सपोर्ट करता है। ओहो, मतलब दूध से खांसी सर्दी का कोई लेना देना नहीं। मिथ बस्टेड, चेक मार्क। Follow at Myth Busting Hub for और भी amazing myths versus facts.